أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج انشاءاللہ سب ہم بات کریں گے 3 پیس ڈیجیٹل لیلن کی with embedded بہت بہترین کام ہے امبرائڈڈ کا بھی انشاءاللہ آپ کو وہ بھی دکھائیں گے اس میں دو کیٹاگریز بنائی ہیں مطلب یہ کہ کچھ کو ہم نے مرر ورک جس کو مطلب آج کل 7mm یا 9mm بھی بولتے ہیں وہ کام تھا جو پچھلے سال آپ کو یاد ہو جائے سوری اس سیزن میں لون میں لانچ کیا تھا کچھ ڈیزائن اس میں آ جائیں گے کچھ جسٹ تھریڈ ورک میں آ جائیں گے ٹوٹل 10 ڈیزائن ہوں گے 10 کا ہی والیوم ملے گا پرائس انتہائی مناسب ہوگی انشاءاللہ آپ کو پرائس بھی پسند آئے گی ڈیزائننگ بھی پسند آئے گی انشاءاللہ ایک ڈیزائن کی یہ والا آ جائے گا اور ایک اس کرتا چلوں میرے خیال سے ڈیجیٹل لیلن ود نیک امبریڈڈ بن نثار کی سٹیمپس کے ساتھ یہ فرسٹ والیوم ہوگا اس سیزن میں ہوتا یہ ہے کہ آپ اپنا بنواتے ہیں نا ایک تو لیٹ ہوتا ہی ہوتا ہے دوسرا الحمدللہ رب العالمین بن نثار کی سٹیمپ والا مال زیادہ تر سپر جو اوریجنل سپر ہول سیلرز ہوتے ہیں ان کو دے دیتے ہیں اب اس پہ دیکھیں گے نفاست زیشان بھائی قریب سے جتنا بھی قریب سے دکھائیں تھریڈ آپ کو صاف نظر آ رہے ہوں گے کہ کیسی کوالٹی تیار ہوئی ہے اس میں بھی یہ جو میرر ہے یہ بیسیکلی شیشہ ہوتا نہیں ہے اس کو ویسے بولتے ہیں یا 9mm غالباً بولتے ہیں کام بہترین ہے ڈیزائننگ انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی اپنی طرف سے تو کوشش ہوتی ہے بہتر سے بہتر ہی بنوائی جائے کوالٹی لیلن کی آلموسٹ 68 ہے ڈیجیٹل پرنٹڈ ہوگا ایک سوٹ کی میجرمنٹ آلموسٹ 7.6 یا کیونکہ جو شرٹ ہے اس کی میجرمنٹ آلموسٹ 2.85 ہوتی ہے دوپٹے کی جو ہم اپنا بنواتے ہیں ایوریج لے کے بتا رہا ہوں تقریباً 2.3 یا 3.5 ہوگی اس کی بھی اس لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ 7.7 پہ آئے گا سوٹ میں یہ اس لیے بتا رہا ہوں 7.7 کیا ہے یہ ہوتا ہے میٹر جو آپ ریپلیکا لیتے ہیں نا وہ ہوتا ہے 7.25 میٹر اب یہ تقریباً آدھا میٹر تو ویسے ہی زیادہ ہے اس سے پھر یہ ہوتا ہے ڈیجیٹل ہے ٹروزر سب کے 2.5 میٹر ہوں گے ڈیزائننگ انشاءاللہ پسند آئے گی اس لحاظ سے دیکھیں میرے خیال سے ابھی بھی جو ہے نا لیلن دوپٹے کے ساتھ ریپلیکا سوٹ جو تقریباً 7.25 میٹر پہ ہوتا ہے اور وہ ڈیجیٹل پرنٹ نہیں ہوتا یہ یاد رکھیے گا میں بھی جو نیو کمرز ہیں نیو کمرز سے مراد جو بالکل نیا کام کر رہا ہے ان کو نہ آئیڈیا ہو ڈیجیٹل میں اور فلیٹ بیلٹ میں کیا فرق ہے ڈیجیٹل ایکسپینسو ہوتا ہے فلیٹ بیلٹ ایکسپینسو نہیں ہوتا اس لحاظ سے دیکھا جائے اور جو ریپلیکا کی سوری میں بات کر رہا تھا تقریباً جو سننے میں ہے آگے واللہ عالم 1200 روپے سے شروع ہو رہا ہے نیک امبرائڈڈ والا میں بھی اس سے کم بھی ہوں لیکن لوگ کہتے ہیں نا اچھی ذرا کوالٹی میں کنسیڈر ہوتا ہے لیلن کا نیک امبرائڈڈ ریپلیکا سوٹ تقریباً 1200 روپے سے شروع ہو رہا ہے اور وہ ڈیجیٹل نہیں ہوتا میجرمنٹ 7.25 میٹر ہوتی ہے مطلب اس میں یہ ہوتا ہے کہ 2.25 میٹر کا ٹروزر ہوتا ہے جس کو 2.5 گز بولتے ہیں اور 2.25 میٹر کا ہی دوپٹہ ہوتا ہے 2.75 میٹر مطلب یہ کہ 2.75 میٹر آلموسٹ یہ 3 گز بن جاتا ہے اس کی وہ شرٹ ہوتی ہے دیکھیں ہم وہ کیوں نہیں میجرمنٹ رکھ سکتے ایک تو یہ ہے کہ الحمدللہ ہم نے اپنا ہی مال تیار کروانا ہوتا ہے مطلب بن نثار کے سٹیمپ سے ہے تو یہ ریپلیکا نہیں یہ اوریجنل ہوتا ہے دوسرا اگر ہم کم میجرمنٹ دیں گے تو ہم نے اپنا ہی نام خراب ہو جائے اللہ نہ کرے ایسا ہو ہم یہ چاہتے بھی نہیں ہیں اس لیے کوشش ہوتی کہ یہ کلیم کسی کا بھی نہ آئے جو میں نے آپ سے سوٹ لیا تھا وہ سوٹ ہی نہیں بنا ہاں البتہ یہ کلیم ضرور آیا کلیم نہیں شکایت کہہ لیں کہ بھائی آپ کی جو شرٹ کی لینتھ ہوتی ہے وہ کافی زیادہ ہوتی ہے وہ نیچے سے کاٹنا پڑتا ہے تو ذرا شرٹ کی لینتھ کم رکھا کریں لیکن دیکھیں ہم وہ نہیں کر سکتے ہم نے یہ رکھنا ہوتا ہے فری آپ سائز کیا لے مطلب جس نے جتنی بھی لینتھ رکھوانی ہو وہ ایزیلی رکھ لے اس کے سائڈ پہ دیکھیں گے بارڈر بنا ہوگا ول ورز یہ ویسے 45 انچز پہ تو لینتھ ہوگی
इससे भी किसी ने ज्यादा करवाना है तो वो ये नीचे बॉर्डर लगा ले। बिलफर्ज किसी ने नहीं लगाने तो वो ये वाले बॉर्डर ट्राउजर पे भी लगा सकता है। मतलब ये कि ये इसका ट्राउजर होगा, ये बॉर्डर काट के जो पोंचलों पे आ जाता है वो भी आप लगा सकते हैं। डिजाइनिंग कोशिश तो की है हटके हो, पसंद भी आए, इंशाल्लाह पसंद आएगी भी। आपको याद होगा जब हमने एक वॉल्यूम डिजिटल अलकरम का लॉन्च किया था, प्रिंटेड लीलन 1250 में दिया था। ये वाला जो होगा अगर जस्ट प्रिंटेड देखा जाए तो 1250 है, लेकिन इसके ऊपर एम्ब्रॉयडर्ड भी है, एम्ब्रॉयडर्ड अच्छी करवाई जाती है, तकरीबन 150 वो चार्ज की है। इवन के पहले डिसाइड था 1450 रखी जाए। एक तो यह कि अलकरम का जो बेशक हमने दिया है उसकी मेजरमेंट इसकी नस्बत कम होती है वो भी डिजिटल, लेकिन इसकी मेजरमेंट कुछ ज़्यादा होती है। उस लिहाज से देखा जाए, देखिए बात वही आ जाती, हमें भी पता मार्केट में क्या रेट सेल हो रहा है। इजीली होल सेल में डिजिटल हो 6868 क्वालिटी, अच्छी क्वालिटी में माल हो, अगेन करता चलूँ अच्छी लीलन हो, मतलब 2568 जिसको 7272 आजकल बोला जा रहा है, क्योंकि ये वाकई अलमिया है हमारा। किसी का माल अच्छा बन जाए वो यही बोलता नहीं जी 8-8 नहीं, ये 7272 है, होती 6868 है। ये मैं दुकानदारों से शिकवा नहीं कर रहा, ये फैक्ट्री वालों के काम बता रहा हूँ आपको। अब इसके ऊपर अगर आप देखेंगे एम्ब्रॉयडर्ड हट के करवाया गया बिल्कुल, अगर ये नेक है ना आप देखेंगे ये सिर्फ इतना है तो इतना ही एम्ब्रॉयडर्ड, इसके साथ नीचे फिर देखेंगे ये सारी लाइन बनी हुई है। नफासत अगेन दिखाता चलूँ, करीब से करीब तर भी दिखाएंगे, आपको अंदाज़ा हो जाएगा काम की नफासत कैसी है, शाइन है, इंशाल्लाह पसंद आएगी, क्वालिटी नो डाउट बहुत अच्छी है। डिजिटल की बात कर रहे थे, हमें भी अंदाज़ा है जो तो बाजार में अच्छा माल सेल करने वाले हैं, डिजिटल प्रिंटेड हो, 7.5 मीटर ट्राउजर भी हो, इस तरह मेजरमेंट तकरीबन 7.5 मीटर, आप 7.5 मीटर अकाउंट करें बिलफर्ज, तो ये वाला 1500 रुपये में तो आराम से, ये मैं फैसलाबाद की बात कर रहा हूँ और होल सेलर की, नॉट अ रिटेलर, 1500 रुपये में ये आराम से सेल हो रहा है होल सेल में। हम जो प्राइस लॉन्च करेंगे पहले यही डिसाइड था कि जी इसकी 1450 रखी जाए, हमें पता अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन 1450 में भी ये आराम से सेल होना है, लेकिन डिसाइड यही किया है एक सूट की प्राइस सिर्फ और सिर्फ होगी 1400। अगेन अर्ज करता चलो एक सूट की प्राइस रखी गई है 1400, पैकिंग जी इस अंदाज से आएगा, बाकी इसलिए नहीं पैक किए थे कि टाइम बच जाए। अगेन अर्ज करता चलो एक सूट की प्राइस सिर्फ और सिर्फ 1400 होगी, 10 सूट का वॉल्यूम होगा, 3 पीस डिजिटल प्रिंटेड है, पर अच्छी फिनिश लगी हुई है, सॉफ्ट में है, लेकिन वो सॉफ्ट भी नहीं है कि जी अंदर से हाली हाली हो, नहीं, क्वालिटी ऑलमोस्ट 6868 है। वैसे एक और अर्ज करता चलूँ, इसी तरह की ही क्वालिटी जो फैक्ट्री वाले दे रहे हैं वो 6872 या 7272 करके सेल कर रहे हैं, लेकिन बात वही हो जो रियलिटी पे मबनी है। ये वाला डिज़ाइन भी इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा, खूबसूरत डिज़ाइनिंग है, एम्ब्रॉयडर्ड अपनी तरफ से तो हमने अच्छी ही करवाई है, बाकी आप लोग बताएंगे वीडियो देख के, नहीं जब आपके पास माल पहुंच ले तब भी बताइएगा। ये भी पॉसिबिलिटी होती है फैब्रिक की, जब आप मतलब वीडियो में देख रहे हो बहुत बेहतरीन फील हो रहा हो, जब आपके पास है खुदा ना हंसता वैसा ना हो तो वो अच्छा इमेज नहीं जाता। अल्लाह का करो रहा एहसान है, आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया कि अभी तक तो हमें ये क्लेम नहीं है कि आपकी क्वालिटी हल्की है। हाँ मे भी किसी ने किया भी हो, ज़रूरी नहीं है कि ना हो, पॉसिबिलिटी हो सकती है। देखें आज एक शेयर ये भी आपसे करते हैं बात, हम जो एनालिसिस करते हैं ना अपना वो इसी लिहाज से करते हैं कि बिलफर्ज आप लोगों की मोहब्बत का नतीजा ये है कि अगर आपने 100 लाइक है ना तो 2-4-5 डिसलाइक आते हैं, इधर से ही अंदाज़ा हो जाता है। हम वैसे अपना पर्सनल बताएं, ज़िंदगी में कभी इतने नंबर नहीं लिए, अल्लाह का शुक्र है इतनी परसेंटेज में, मतलब 90+ में। तो आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह हमें कपड़े की फील्ड में ऐसे भी आर्डर थे, मतलब सॉरी वीडियोस जिसमें 150 लाइक हैं, जस्ट एक डिसलाइक है, होते हैं, सबके मियार पे हम पूरा नहीं उतर सकते, लेकिन अल्लाह का करोड़ों एहसान है। आज तक का टोटल ओवरव्यू देखें ना हम अपने चैनल का तो 95% लाइक हैं, मतलब 95%+ लाइक मिले हुए हैं, डिसलाइक भी होते हैं,
तो ये आप लोगों की मोहब्बत का नतीजा है। हमने अपनी बात पहले बता दी, हम इतने लाइक स्कूल दौर में नहीं थे तो अब कैसे हो जाएंगे, इतना नहीं है हमारे पास भी बहुत अच्छे नहीं, ऐसी बात नहीं, लेकिन ये आप लोगों की मोहब्बत का नतीजा है। एक बात मैं ये जरूर शेयर करना चाहूंगा, हमारी पूरी कोशिश होती है आप लोगों को अच्छी से अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड की जाए, मुनासब से मुनासब प्राइस दी जाए। अभी ये वीडियो बनाने से पहले भी यही डिबेट हुई है कि इसकी प्राइस क्या रखनी है, डिसाइड था 1450 या 1500, लेकिन पहले कैलकुलेशन की है, प्रिंटिंग इसकी कितनी है, फैब्रिक उस टाइम कितने का लिया था, ये मामला एम्ब्रॉयडर्ड कितने की है, उसके बाद डिसाइड किया है कि 1400 रुपया होगा। इसमें एक बात आज ये भी अर्ज करना चाहूँगा, होता क्या है, बहुत सारे होलसेलर्स देखेंगे, अच्छा भाई आपने होलसेल में तो ये दिया, अब हमें क्या देंगे रेट। देखें, इस टॉपिक पे बारहा हम अर्ज कर चुके हैं, आप एक सेट ले लें, 100 सेट ले लें, इस क्वालिटी के बेशक आप जितने भी लेंगे आपको 1400 रुपये से कम नहीं देंगे। अगेन अर्ज करता चलूँ, इस क्वालिटी के चलो 1400 हमने प्राइस बताई है ना, आप एक सेट ले लें, 10 सेट ले लें, प्राइस फिक्स होगी। अक्सर हम ये जरूर कहते हैं होलसेलर्स को, अल्लाह माफ करे गुरूर में नहीं, मतलब एक बरादराना मशवरा होता है कि आप यही गनीमत समझ लें कि माल मिल जाए। सम टाइम ऐसा भी होता है, पर्सनल मैं खुद लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, बिलफर्स कोई शर्ट्स लग गई हैं, किसी की भी डिमांड ज़्यादा होती है, उनसे खुद रिक्वेस्ट करते हैं, यार रिक्वेस्ट है आपसे कि दूसरों को भी लाने दें, आप कम क्वान्टिटी मंगवा लें, मे बी उसी में अल्लाह ताला आपकी नीयत देखे आपको और ज़्यादा अजर अता फरमा दें। तो अल्लाह का शुक्र आप लोग मान भी लेते हैं। इसकी एम्ब्रॉयडर देखेंगे, मे भी कैमरे में नज़र ना आए ठीक तरह से, ये यहाँ तक काम है, यहाँ तक काम से मुराद है तकरीबन ये मेरे ख्याल से 24 इंच या 26 इंच पे मस्ट होगा, नफासत है काम में, डिसेंट लुक फील हो रही है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको पसंद आएंगे। और ये बाजारी एम्ब्रॉयडर्ड वाला सिस्टम नहीं किया कि छोटा गला बना दें, नहीं, अगेन अर्ज वही है कि हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं कि बेहतर से बेहतर क्वालिटी आप लोगों की खिदमत में पेश की जाए। रही बात होलसेलर्स की, उनसे मैं माजरा चाहता हूँ, लेकिन वो नाराज ना हो, उनको पता है, ये हमें भी पता है, वो क्यों कहते हैं कि हम इतने लेंगे तो कम कर दें, क्योंकि उनको पता मार्केट में ये रेट नहीं है। आपको ज्यादा हो जी, हाँ जी पता नहीं कितना का मार्जिन है, बहुत सारे दोस्त वीडियो देख रहे हैं अभी, जैसे मतलब रूटीन वाइज बातें होती हैं कि हम अगर 560 सूट लें तो क्या रेट देंगे। देखें, उनसे भी यही इल्तिजा होती है, नाराज ना हुआ करें, हमारी ऑलरेडी प्राइस बहुत मुनासिब होती है, इस वजह से उस पर लेस नहीं कर सकते। इसका स्पेशल क्यों बताया वीडियो में कि जिसने जितने भी ऑर्डर लेने ये कम नहीं होगा, क्योंकि इसमें ऑलरेडी मार्जिन बहुत मुनासिब है। सम टाइम ये ज़रूर होता है जिनको ज़्यादा क्वांटिटी हम देते हैं 10-20 रुपये लेस करते हैं, वो ज़रूरी नहीं है कि हर वॉल्यूम में हो, ऐसा भी नहीं होता, उनको भी पता चल लेते हैं हमसे, हर वॉल्यूम में हम लेस नहीं करते। ये जी इसका भी अगर आप नेट देखेंगे, असल बात है एम्ब्रॉयडर्ड की नफासत की, इसको देखें, रफनेस है, ब्रीक स्टिच है, अवामी काम नहीं है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी इसकी क्वालिटी, डिजाइनिंग और प्राइस पे भी बात आती है। 1400 रुपये में डिजिटल प्रिंटेड हो, नेक एम्ब्रॉयडर्ड हो, वो भी बेहतरीन अंदाज से, ऑलमोस्ट 68-68 क्वालिटी है, पूरा अपनी तरफ से हमने फोकस भी यही किया होता है कि अच्छे से अच्छे डिज़ाइन लाएँ, क्वालिटी लाएँ। डिज़ाइनों पे तो इशू आता है मैं मानता हूँ, लेकिन अल्लाह का शुक्र आज तक फैब्रिक पे इशू नहीं आया, ज़्यादातर सुनने में यही आता है कि फैब्रिक अच्छा है। देखें, कोशिश यही करते हैं हम कि अच्छा फैब्रिक ही दें। खद्दर की डिमांड थी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह वेरी सून लॉन्च कर देंगे, लेकिन बहुत आला खद्दर है वो, मे बी टॉप 5 लेवल पे जो ब्रांड है ना वही यूज़ करते होंगे जो हमने यूज़ किए है, इंशाल्लाह पसंद आएगा जैसे वो खद्दर का वॉल्यूम आएगा। डिजाइनिंग भी हटके करवाई गई है, आपको पसंद आएगी, और उसकी मेजरमेंट भी 8 मीटर पे भिजवा दी है, मतलब 8 मीटर होगी एक सूट की मेजरमेंट, इंशाल्लाह वो जब आएगा उस टाइम उसकी डिटेल जरूर शेयर करेंगे। लास्ट पर अगेन बताते चलें
एक सूट की प्राइस सिर्फ और सिर्फ 1400 होगी। इसकी भी अगर आप एम्ब्रॉयडर्ड देखेंगे बिलफर्ज, मैं अपने साथ भी लगाता हूँ। अगेन जिशान भाई अगर दिखाएं, मतलब ये नेट से अगर शुरू हो तो ये यहाँ तक आ रहा है, मतलब मेरे ख्याल से तो बेहतरीन है, मेजरमेंट है, थ्रेड ब्रीक है, मतलब अच्छा काम है, इंशाल्लाह पसंद आएगा जी। कोशिश किया करें अपना ऑर्डर डायरेक्ट वेबसाइट पर प्लेस करवाया करें। वेबसाइट है www.binnasar.com। पेमेंट का मेथड हमारा ऑल ओवर पाकिस्तान कैश ऑन डिलीवरी होता है। आउट ऑफ कंट्री वालों के लिए ये होता है कि वो पेमेंट एडवांस लगवाएंगे या पाकिस्तान में जिस सिटी में भी बोलेंगे हम भिजवा देंगे। पाकिस्तान में अगर वो भिजवाना चाहेंगे तो हम पेमेंट एडवांस नहीं लेंगे, वो फिर कैश ऑन डिलीवरी होगी। लास्ट डिजाइन जी ये वाला होगा। लास्ट पर अगेन अर्ज करता चलो, एक सूट की प्राइस सिर्फ और सिर्फ 1400 होगी। 10 सूट का वॉल्यूम है, ये बन जाएगा 14000 का। 600 ऑल ओवर पाकिस्तान कोरियर चार्जेस आएंगे। ये एक सेट बन जाएगा 14600 रुपए में। क्वालिटी लीलन है, ऑलमोस्ट 68 है, एम्ब्रॉयडर्ड बेहतरीन है, इंशाल्लाह आपको भी पसंद आएगी। क्वालिटी जो है वो बिननिसार, जो हमारा अपना ब्रांड है, वो क्वालिटी होगी, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। लीलन क्वालिटी होगी, ट्राउजर 2.5 मीटर का होगा। एक अर्ज ये भी करता चलो, देखें रिक्वेस्ट है आप लोगों से, इंशाल्लाह इसका आपको फायदा ही होगा, नुकसान कभी भी नहीं हो सकता। जब भी अपना माल आप सेल करें हमेशा सच बोलें, इंशाल्लाह इंशाल्लाह उसमें बरकत है और आपके रिजक में भी बरकत होगी इंशाल्लाह, बेशक कम सेल हो। ये ना कभी देखें वो जो उसने इतना सेल कर दिया मेरे 10 सूट सेल हुए, नहीं, हमेशा बरकत की दुआ मांगा करें, ना कि ज्यादा। आप लोगों को ज्यादातर को मे भी इस चीज का अंदाजा ना हो, ये जरूरी नहीं होता कि जी बस मेरा माल ज्यादा से ज्यादा सेल हो, जैसे मर्जी बस सेल हो जाए, नहीं। अगेन एज वही है, हमेशा दुआ करें बरकत की, या अल्लाह जितना भी मैं सेल करूं उसमें बरकत हो। देखें अगर हम 20-30 साल पहले जाएं, एक एक फैमिली के माशाल्लाह 10-12 मेंबर होते थे, कमाने वाला सिर्फ एक होता था, मतलब घर का सरबरा, मतलब घर का सरबरा जिसको वालिद साहब बोलते थे। तो एक बंदा वालिद साहब ने कमाना है तो घर के 10 बंदों ने खाना है। अगर हम अपना एक्सपीरियंस शेयर करें तो मेरा नहीं ख्याल आज तक ऐसा हुआ हो कि वालिद साहब को जो बोला गया, मतलब जो हमारी बेसिक नीड्स होती थी वो उन्होंने पूरी ना की हो। कमाने वाला तो एक ही था और इतनी कमाई नहीं होती थी, सीधी सी बात है, उसमें ही अल्हम्दुलिल्लाह पूरी फैमिली गुजारा करती थी। अब अगर आप अपने इर्द गिर्द देखें कमाई टू मच है, लेकिन बरकत नहीं है, सुकून नहीं है। आज खा लिया बहुत आला, गाड़ियाँ ले ली हैं, 6 महीने बाद देखते हैं अल्लाह माफ़ करे वही बंदा साइकिल पे होता है, मतलब मोटरसाइकिल पे होता है, उसका वो हाल नहीं होता जो 6 महीने पहले वाला था। इसलिए आप लोगों से इल्तिजा है हमेशा बरकत की दुआ मांगे, रिज़्क हलाल कमाएं, ये दुआ ज़रूर किया करें, या अल्लाह सुबहाना तआला हम रिज़्क हलाल कमाएं, खाएं, खिलवाएं और बांटें, मतलब जो भी हो रिज़्क हलाल ही हो। उम्मीद है वीडियो की समझ आई होगी, खसूसी तौर पे हमें दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। अल्लाह हाफ़िज़।